हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल मौसम। फ्रेंड्स, आपको बताने वाले हैं प्रैंक साउंड हेयर क्लिपर फ्लैट के बारे में, फॉल्ट एप्लीकेशन के बारे में। प्रैंक साउंड एप्लीकेशन क्या है, इसको किस तरह से यूज करते हैं, सब बताने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखते रहिए। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बिल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो आवे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, प्ले स्टोर पर जाएंगे, सिर्फ लिखेंगे प्रैंक साउंड, ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। आपको बता दें इस एप्लीकेशन में यहाँ पे देख लिया प्रैंक योर फ्रेंड विथ द हेयर क्लिपर फॉल्ट सॉन्ग, उसके बाद एयर हॉर्न मतलब बोर्न, ये सब आपको मिलने वाला है। आपको फ़नी प्रैंक साउंड इसमें बहुत सारा मिलने वाला है। 200 प्लस फ़नी ऑडियो यहाँ पे देख सकते हैं, कैजुअल आपको मिलेगा। आप इसको आसानी से यूज कर सकते हैं, मतलब अपने फ्रेंड्स और के साथ इसमें जो कि आप फ़नी जो कि स्टाइल में आप जो प्रैंक कर सकते हैं। 200 प्लस फ़नी साउंड आपको मिल जाएगा इसमें। प्रैंक एयर हॉर्न एंड सायरन साउंड मिलेगा, हेयर क्लिपर एंड स्टन गन, उसके बाद गन वगैरह का भी मिलेगा। इसके बाद फेट साउंड एंड फेट सॉन्ग आपको इसमें मिलेगा। उसके बाद हॉरर इसमें जो कि आपको साउंड भी मिलेगा। इसको यूज करना एकदम आसान है। इंस्टॉल करने के बाद आप यहाँ से इसको ओपन करेंगे, देख लीजिए आपका इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट कर लेंगे, उसके बाद देख लीजिए ये एप्लीकेशन आपका फाइनली ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए एक ऐड आ जाएगा। ऐड को आप यहाँ से इस तरह से कट करेंगे। उसके बाद जितना भी प्रैंक साउंड यहाँ पे लिख के आ जाएगा, जितना भी साउंड रहेगा आपको यहाँ पे आ जाएगा। देख लीजिए बैक हो चुका है मेरा, सॉरी फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए हम यहाँ से फिर से ओपन करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट साउंड, उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट सॉन्ग, उसके बाद वोमेन सिंजी, उसके बाद यहाँ पे देख लिया मैन सिंजी, बेबी सिंजी, ये सब आपको मिल जाएगा। सिंजी, उसके बाद बेबी, यहाँ पे देख सकते हैं आपको फनी पुलिस, ये सब साउंड आपको मिल जाएगा। मैन सिनीज पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैन सिनीज का भी देख लीजिए आपको यहाँ पे बहुत सारा कैटेगरी मिल जाएगा, कौन सा टाइप का आप चाहते हैं। मैन सिनीज यहाँ 1 पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देख लीजिए, यहाँ पे प्ले करने के बाद आप यहाँ पे सुन सकते हैं। एड आएगा, सुनने के बाद आप यहाँ पे कट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको लूप मिल जाएगा, लूप ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टाइमर वगैरह भी लगा सकते हैं, कितना सेकंड आपको सुनना है। 30 सेकंड सुनना 30 सेकंड, अगर 5 सेकंड सुनना 5 सेकंड भी आप टाइमर लगा सकते हैं। यहाँ पे 10 साउंड विल प्ले इन, यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब कि ये साउंड आपको सुनाई देगा अगर आप प्ले कर लेते हैं तो ये प्ली। और यहाँ से साउंड मतलब कि कम बेस भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ फनी साउंड यहाँ पे देखना सुनना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सिर्फ प्ले स्टोर लिखिए प्रैंक साउंड, ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसको आसानी से इंस्टॉल कीजिए, यूज कीजिए। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बिल को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो आवे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।